अस्सलामुअलैकुम एंड वेलकम टू आवर चैनल। कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब ठीक होंगे। तो जी आजकल चल रहा है जैसे कफ़ का सीज़न, मौसम चेंज हो रहा है। तो आज एक आपको ज़बरदस्ती रेमेडी बताते हैं जिसके लिए आपको चाहिए 2 कप वाटर के। और ये बहुत अच्छी है, आपकी कफ़ इससे काफ़ी बेहतर हो जाती है अगर आप इसको डेली 2 टाइम पिएँ। तो 2 कप वाटर में आप थोड़े से 2 छोटे पीस डालेंगे गुड़ के और 4 लौंगे, 1 टुकड़ा दालचीनी का और साथ बिल्कुल थोड़ी सी लूज़ टी डाल दीजिए, ब्लैक टी, चाय की पत्ती, बिल्कुल थोड़ी सी पिंच और 2 पिंच और बिल्कुल हाफ़ टी स्पून के जितनी। इसको साइड पे रख दीजिए। फिर जो है 3 इलायचियाँ लीजिए और 3 इलायचियों के साथ 1 छोटा टुकड़ा अदरक का। इसको लेके अच्छी तरह जो है इसको कूट लीजिए। अगर कूट नहीं सकते तो उसको बिल्कुल बारीक काट लीजिए, बट जब इसको कूट के डालते हैं तो इसकी जो है वो फ्लेवर बहुत अच्छा निकलता है। बस फिर इसको चूल्हे पे चढ़ा लीजिए, फ्लेम थोड़ा सा हाई रखिए बॉईल आने तक। अच्छा, इसको फिर इतना पकाना है कि ये जैसे 2 कप पानी था तो ये 1 कप पानी रह जाए। तो मैक्सिमम आपको इसको 20 मिनट्स आपने बॉईल करना है। तो देखिए ये मेरा कावा बॉईल हो रहा है। आप चाहें तो इसमें गुड़ की जगह हनी भी डाल सकते हैं, बट मैं गुड़ के साथ पीती हूँ। गुड़ से काफ़ी अच्छा इसका टेस्ट रहता है। प्लस आप इसमें फ्रेश मिंट के लीव्स भी डाल सकते हैं। जब आप अपने कप में पोर कर रहे हो तो कप में ही फ्रेश मिंट के 2-3 लीव्स डालिए और ऊपर से कावा डाल दीजिए, तो ये और अच्छा इसका फ्लेवर आता है। और बस इसको कप में सर्व कीजिए। देखिए मेरे 2 कप थे तो अभी हाफ कप रह चुके हैं। और इसको सर्दियों में पीजिए और अपनी फैमिली को भी पिलाइए और कफ से जो है वो बचे रहिए। और अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, दुआओं में याद रखिए और ये ज़रूर ट्राई कीजिए। आई होप आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रही होंगी। अल्लाह हाफ़िज़।